दूसरी सूरत बकरा है ये तरतीब मसाह में दूसरे नंबर पर और तरतीब नज़ूली में सत्तासी नंबर पर है बकरा को बकरा इसलिए कहते हैं कि बकरा अरबी में गाय को कहते हैं क्योंकि इस सूरत में बनी इसराइल के उस गाय वाले क़् का तस्करा है इसलिए उसी की तरफ मंसूब करके इस सूरत का नाम सूरतुलबरा रखा गया है इस सूरत में सबसे पहले हरूफ़ मत ज़िक्र हैं अलिफ लाम मीम मुक़ात ये मुता की जमा है यानी काट कर पढ़ना क्योंकि इसको भी अलग अलग हर्फ करके काट कर पढ़ा जाता है अलिफ लाम मीम इसलिए इनको हरूफ़ मुत्त कहा जाता है इसको यहाँ ज़िक्र करने की दो हमतें हो सकती हैं एक हमत ये है कि अहिल अरब को गोया चैलेंज है कि अलिफ लाम मीम ये ऐसे हरूफ हैं कि जिनका माना दुनिया में कोई नहीं जानता तो सारे अरब मिल कर भी इन तीन हरफों यानी अलिफ लाम मीम गोया तीन हरफ़ मिल कर एक छोटी सी आयत बन जाती है इसका भी अरब सारे मिलकर मुकाबला नहीं कर सकते और दूसरी हमत ये हो सकती है कि क़ुरान पाक उसी शख्स पर खुल सकता है कि जो सबसे पहले आज़जी इख्तियार करे कि अलीफला मीम जब हम पढ़ते हैं तो हम ये कहते हैं कि अल्लाह आलमी मुरादी ही कि हम तो आजज़ हैं हम इसके माने को समझने से कासिर हैं तो क़ुरान भी उसी के उसी पर खुल सकता है कि जो इसको पढ़ने से पहले आज और इनके का इजहार करे तो ये सूरत इस सूरत में सबसे पहले इंसानों की अकसाम बयान की इंसानों की तीन अकसाम हैं एक इंसानों में वो ग्रोह है कि जो ईमान लाने वाला है और दूसरा वो ग्रोह कि जो इनकार करने वाला है यानी कुफ़ार और तीसरा ग्रोह वो मुनाफिकीन का है कि जो जाहिरन तो ईमान लाते हैं लेकिन हकीक़त में वो दरप्रदा वो ईमान नहीं लाते वो अल्लाह और अल्लाह के रसूल का इनकार करते हैं तो ईमान वालों की यहाँ पाँच सिफात बयान की पहली सिफ्त कि वो गायब पर ईमान लाते हैं यानी जो चीज़ें हमारी आँखें नहीं देख सकती यानी जन्नत, जहन्नम और हशर नशर हिसाब और उसका कायम होना मरने के बाद इकामत सलाह यानी नमाज़ को उनके शरात और आदाब के साथ पढ़ते हैं तीसरी सिर्फ़ बयान की कि वो ज़क़ात और सदक़ात को अदा करते हैं और चौथी सिर्फ़ बयान की कि वो आसमानी किताबों पर ईमान लाते हैं और चौथी सिर्फ़ बयान की कि वो आखिरत की तस्दीक करते हैं उस पर ईमान लाते हैं इसके बाद आ, दूसरे ग्रोह यानी कुफ़ार का तस्करा किया कि इनदीन का फ़रु सवाम अन जरतम अमल तुंजर हमलाम्ल्लाब वाल सम वाला बसौरिम गशा वल आदाबन अज़ीम कि वो लोग के जो इनकार करते हैं और नहीं मानते तो हज़ू से इशात फरमाया कि आप इनको समझाएँ या ना समझाएँ इनके लिए बराबर है इनकी मोहर इनके दिलों पर अल्लाह ने मोहर और आँखों पर पर्दा डाल डाला हुआ है और तीसरा गुरो वो मुनाफ़ी का है तो यहाँ पर तेरह आयात में गोया मुनाफिकीन का तस्करा है और मुनाफिकीन की सफ़ात बद का तस्करा है कि वो झूठ बोलने वाले हैं धोखा देते हैं उनके अंदर शूर नहीं है और इसी तरह उनके दिल जो है वो दिल के अंदर बीमारियां हैं दिल की बीमारियां हसद तकब्बर हिरस लालच कीना इसी तरह वो मकर वफरेब करने वाले हैं और बेवकूफ़ और सफाहत इख्तियार किए हुए हैं और अल्लाह और अहकाम का इसजा करते हैं और ज़मीन में फसाद और फितना करते हैं और जहालत जलालत तजुब शक इसी तरह अहल ईमान का तस्वुर उड़ाना इनकी सिफात हैं इनको ये सिफात यहाँ पर उनकी बयान की गई उसके बाद आगे आदमत वसलाम की तख्लीक का जिक्र है कि अल्लाह ने आदम सलातम को दुनिया के अंदर अपना खलीफा और नायब बनाकर पैदा किया और इसी तरह मलाइा के साथ अल्लाह का जो मकालमा और बात हुई हज़रत आदम आ सलातम की पैदाइश के वक्त तो वो सारा मकालमा यहाँ ज़िक्र है कि अल्लाह ने आदम सलात को क्यों पैदा किया ज़मीन में अपने अपने अहकाम को और अपना निज़ाम नाफज करने के लिए इसको अपना नायब और खलीफा बनाया है इस मुकालमे के बाद आगे यहूद का तस्करा है के साथ जो तस्करा यहूद का हुआ है वो इस सूरत में ही हुआ इस सूरत में उनके ऊपर जो अल्लाह की तरफ़ से इमाम थे वो इाम गिनवाए गए बहुत सारे इतना ने उनके ऊपर किए और फिर यहूद का उन नामतों का ना शुक्री करना और अल्लाह की नाफ़रमानी करना तो गोया उनके ऊपर इनामात किए और इाम का जो उन्होंने इनकार किया उसका यहाँ पर तस्करा है तो उनके इनामात में से आ, बड़े बड़े इनाम को यहाँ जिक्र किया कि इनके अंदर अल्लाह अलाजिला ने अम्बिया आलतम को कसरत के साथ पैदा किया और इन्हें दुनियावी खुशहालियाँ अता फरमाई, ये कितनी बड़ी नेमतें हैं और फिर अल्लाह ने यहूद को अकीदा, तोहद और ईमान की नेमत से भी सरफराज किया था अम्बिया के ज़रिए से क्योंकि अम्बिया की कसरत थी और इसी तरह फिर आउन के मज़ालिम से यहूद को निजात अता की और इसी तरह मिस्र में जो है ना उनको उनको ठिकाना अता किया और फिर सहराए, सीना में बेसर सामानी में थे अल्लाह ने उनको सलवा के ज़रिए से उनका इकराम किया और फिर गोया बे गया वादी में चश्मे अता किए और साए के लिए बादलों का इंतज़ाम तक किया इतनी न्यामतें यहूद पर अल्लाह शाह नू ने की हैं लेकिन इन्होंने उन सारी नमतों का कुफ़रान किया ना शुक्र की और उन्होंने अम्बिया आल को ना हक़ क़त्ल किया हक़ को छुपाया और अम्बिया आल मसलात की तकजीब की हती के बिछड़े को अपना मबूद तक बना लिया और इसी तरह जो है उनकी इस नामदों की नाशुरी में अल्लाह ने यह भी ज़िक्र फरमाया कि अम्बिया को ये ना हक़ क़तल करते थे और ये बार बार बदअहदी करते थे एक बार आहद करते फिर तोड़ देते इनके दिल इंतहाई सख्त हो चुके थे और अल्लाह के जो कलाम था जो हज़रत है मूसल सलातम के ज़रिए इनको अता किया उनके बाद इसने इन्होंने मानवी और लफ्ज़ी तहरीफें की और शरीयत के अहकाम का इनकार किया और हसद जैसी बीमारी बोग्स जैसी बीमारी इनके अंदर आ गई और मादी जिंदगी को मुबालगे के हद तक उससे मुहबत करते थे और मुकर्र फरिश्तों से इन्होंने बेजारी इख्तियार की तो ये वो ख, वो खराबियाँ थीं कि जो यहूद पर इनामात के बावजूद उनमें ये पाई